आज हम मसाला गुड़ बनाने जा रहे हैं। चलिए देखते हैं। ये है गुड़। ये मूंगफली लिए हैं 250 ग्राम। और इसको खूब अच्छे से भून लेते हैं। इतना भून लें कि खूब कुरकुरा हो जाए और इसका छिलका निकल जाए। धीमी आंच पर भुनिएगा। ठंड के मौसम में मूंगफली खाना चाहिए, बहुत फायदा करता है। ये बादाम बोलते हैं इसको। सबसे ज़्यादा टाइम मूंगफली भुनने में ही लगेगा। खूब अच्छे से भुनिएगा। अब नारियल के गोले लेकर इस तरह काट लेते हैं। काट के फिर हम थोड़ी देर इसकी सिकाई कर देते हैं। अब थोड़ी सी तेल को भून लेते हैं, फिर निकाल लेंगे। बस 2-3 मिनट भूनना है बस। आप सौंफ भी भून सकते हैं, भून के डाल दीजिए। मुझे सौंफ नहीं पसंद इसलिए नहीं। मैं इसके बाद बीज रखे हैं थोड़ा सा बादाम है, इसको रोस्ट कर लेते हैं। और ये मेरे पास बीज रखे हैं, इसको मैं डाल के भून लेते हैं थोड़ी देर। माइग्रेन, कमर दर्द, जोड़ों का दर्द सब दूर होगा। और ज़्यादा विटामिन है इसमें। सभी तरह के बीज हैं, खीरे का और पम्पकिन का। देखिए इसी तरह पीसना है, बहुत बारीक नहीं करना है। इसी तरह ये मूंगफली है, मूंगफली को मैंने पीसा है। अब ये मैं नारियल को पीसने जा रही हूँ। ये नारियल को मैंने पीस लिया है। अगर आपके पास मार्केट में आता है बुरादा या छल्ले वाला नारियल, उसको डाल लीजिए। मैं तो पीस ली हूँ। देखिए गोंद में भून रही हूँ, लावा की तरह फूट रहा है। ये घी डाला है, अब गुड़ डालेंगे। देखिए मेरा गुड़ रेडी हो गया है। अब इसमें ये जो मैंने मूंगफली और नारियल है इसको डाल देते हैं। डाल के फिर दिखाते हैं। देखिए मैंने डाल दिया। ये जायफल है, ये बिस्कुट कूट के डालते हैं। ये थोड़ी सी जायफल डाल दिया मैंने। सौंठ पाउडर डालते हैं और काली मिर्च पाउडर। ये काली मिर्च है पाउडर। इसी जगह ये बीज डाल देते हैं, तिल और ये गोंद सब डाल के मिक्स। देखिए मिक्स हो गया है। अगर आप चाहते हैं उसको मिठाई की तरह काटना, थाली में घी लगा के उसको फैला के काट लीजिए। मैं लड्डू की तरह बनाऊंगी, गोल गोल। थोड़ा ठंडा हो जाए फिर बनाती हूँ। देखिए मिक्स हो गया, कितना सुंदर कलर आया है। सारा चीज़ है इसमें। और ये सर्दी जुकाम के लिए बहुत अच्छा है। इसमें जितना चीज़ डाला गया है सब गर्म करेगा। ठंड के लिए बहुत फायदेमंद है। बच्चे बड़े सभी को एक लड्डू डेली खिलाओ और गर्म दूध पी ले, ठंडी छूमंतर हो जाएगी। पूरी ठंड भर खाइए और ठंड से राहत मिलेगी आपको। सर्दी जुकाम कभी नहीं होगी। ये देखिए मसाला गुड़ तैयार है। आ जाइए खाने के लिए। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। इस चैनल पर जो भी नया है सब्सक्राइब जरूर करिएगा प्लीज़। वीडियो देखने के लिए थैंक यू।